वेलकम फ्रेंड्स। दोस्तों आज का वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि मेरे पास है मकीता कंपनी की 18 वोल्ट की ये कोर्डलेस ड्रिल मशीन और ये रिचार्जेबल बैटरी है। मकीता एक जापानी कंपनी है, बहुत ही हैवी ड्यूटी टूल्स मैन्युफैक्चर करती है मकीता। ये मशीन थोड़ी दिखने में आपको पुरानी दिख रही होगी, लेकिन इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। और एक ये है बॉश की कोर्डलेस ड्रिल मशीन, 12 वोल्ट की है ये मशीनों को दोनों को मैंने यूज़ किया है, इस्तेमाल किया है। लगभग 1 साल के समथिंग मेरे पास इनको हो गया है। क्या इनको जो कोर्डलेस ड्रिल मशीन है, बैटरी वाली मशीनें हैं, उनको ख़रीदने का क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है, मैं सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में आज छोटी छोटी चीज़ की जानकारी दूंगा। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर नए हैं तो मॉड्यूलर वुड वर्किंग एंड फैब्रिकेशन को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देता रहता हूँ, जैसे कि वुड वर्किंग, फैब्रिकेशन और पॉलिश एंड पेंट्स। और आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और शेयर भी कर दें। तो दोस्तों ये है मकीता कंपनी की है, ये देख रहे हैं आप, ये 18 वोल्ट की कोर्डलेस ड्रिल मशीन है। ये है 18 वोल्ट और ये इम्पैक्ट है, स्क्रू ड्राइवर भी है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये है, इसका सिग्नल है। ये हैमर है जो कि दीवार में ईंट वगैरह में छेद करने के लिए होती है, ड्रिल करने के लिए होती है, जो दीवार में ड्रिल करने के लिए होती है वॉल में। और ये स्क्रू ड्राइवर है और ये ड्रिल मशीन है जो नॉर्मल ड्रिल होती है हमारी, लकड़ी वगैरह में ड्रिल करने के लिए है। ये लकड़ी में ड्रिल करने के लिए है, ये दीवार में ड्रिल करने के लिए है और ये स्क्रूइंग करने के लिए है। ये है, ये बटन है, ये लेफ़्ट राइट के लिए है। और ये जो इसके ऊपर स्विच दिया गया है, ये अगर 1 पे इसको करके रखेंगे तो इसकी स्पीड कम हो जाएगी लेकिन टॉर्क ज़्यादा हो जाएगा, और 2 पे करके रखेंगे तो टॉर्क कम हो जाएगा और स्पीड बढ़ जाएगी। तो चलिए दोस्तों, बड़ी ही इंटरेस्टिंग मशीन है और मुझे लगभग 1 साल के समथिंग इसको यूज़ करते हुए हो गया और 2 साल इस मशीन को हो गए हैं मेरे पास। तो मैं बताता हूँ कि मुझे कितना इनसे फ़ायदा है और कितना इसको ख़रीदने में नुकसान होता है जो कोर्डलेस टूल होते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको सही बात बताऊँ ना, तो कोर्डलेस टूल ख़रीदने में हमें कहीं से कहीं तक कोई नुकसान है ही नहीं। थोड़ा सा लगता है जब इनका कोई पार्ट्स डैमेज हो जाता है, तब हमें लगता है कि यार ये पार्ट्स जो है वो थोड़े से महंगे होते हैं, इनके कॉस्टली होते हैं कंपेयर टू कोडेड टूल्स। कंपैरिजन में इनके पार्ट्स थोड़े महंगे रहते हैं, बस इसमें ये थोड़ा सा डिसएडवांटेज है। फ़ायदा ही फ़ायदा है, क्योंकि देखिए दोस्तों, मैं वुड वर्किंग और फैब्रिकेशन का काम करता हूँ और मुझे आशा है कि अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देखते हुए पहुँच गए हैं तो आप भी मेरी ही लाइन का काम करते होंगे, चाहे आप वुड वर्किंग से रिलेटेड काम करते हो या फैब्रिकेशन का काम करते हो या प्लम्बिंग है या इलेक्ट्रिशियन है, या काम आप इस तरह का करते होंगे अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके हैं तो। दूसरी है दोस्तों मेरे पास ये 12 वोल्ट की बॉश की ड्रिल मशीन, जो कि आप देख रहे हैं, ये बॉश की है। तो दोस्तों ये भी बड़ी कमाल की मशीन है फ्रेंड्स, और ये 3 से 4 घंटे आराम से निकाल देती है स्क्रूइंग करने में। और अगर इसकी बात करूं तो इसका तो मैंने कभी हिसाब जोड़ा ही नहीं, क्योंकि इसकी जो है 2 बैटरियां हैं और ये सिंगल बैटरी है इसके साथ, और इसके साथ मुझे 2 बैटरी मिली थी जब ये मैंने परचेज़ की थी। तो एक डाउन हो जाती है तो एक लगा देता हूँ। 7 से 8 घंटे स्क्रूइंग में से कर लेता हूँ। आप 7 से 8 घंटे का मतलब आप समझ रहे होंगे कि स्क्रूइंग जब होती है तो लगातार तो नहीं कर सकते। यह है कि स्क्रू लगा दिया, 2-4-5 सेकंड के बाद दूसरा स्क्रू लगा दिया, इस तरह से काम करते करते ये काफ़ी समय तक समय निकाल देती हैं। 2 बैटरियाँ हैं और दोस्तों बड़ी ज़बरदस्त मशीन है। और इसका सबसे अच्छा फ़ायदा यह है कि जब मैं फैब्रिकेशन का काम करता हूँ, जैसे कि मान लो कहीं टीन शेड लगाना है, टीन शेड का काम करता हूँ मैं, तो ऊपर से जब शेड में हम सेल्फ स्क्रू डालते हैं तो मुझे कोई वायर ले आने की ज़रूरत नहीं होती। मैं कितनी भी हाइट पे इसको अपने साथ में लेके चला जाता हूँ और ये बिना वायर के, अब आप समझ सकते हैं कि वायर को संभालने में ही कितनी परेशानी होती है लोहे के काम में या स्टील के काम में, क्योंकि कहीं भी वायर में अगर हल्का सा भी कट हुआ तो उसमें करंट लगने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है। लेकिन इससे कोई डर नहीं है ऐसा। इसमें मैं सीधा जो इसकी गोटी आती है, मैं आपको गोटी दिखा देता हूँ, जो सेल्फ स्क्रू लगाने वाली गोटी होती है, सेल्फ स्क्रू लगाने वाली, मैं इसको मशीन में लगाता हूँ इसको, और ऊपर शेड के ऊपर चढ़ के आसानी से काम हो जाता है। हाइट के काम के लिए तो बहुत अच्छी मशीन है दोस्तों, ये आप बिल्कुल आंख बंद करके ले सकते हैं। और ये जो इसका मॉडल नंबर है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, मॉडल नंबर इस पर लिखा होगा। मॉडल नंबर है इसका
HP 457D। ये जो मॉडल है फ्रेंड्स, ये अब नहीं आता है क्योंकि ये 2018 और उससे पहले का मॉडल नंबर है HP 457D। अब जो मॉडल आता है इसमें आता है DF 457DWE और इनकी प्राइस रेंज भी सेम ही है। अगर आपको ये मशीन परचेज करनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके परचेज कर सकते हैं दोस्तों। और बाकी जो मॉडल नंबर हैं वो इससे ऊपर हैं 18 वोल्ट के। बाकी जो मशीनों की कीमत है 20,000, 22,000, 25,000, 30,000। आप को पता होगा कि मकीता के टूल्स काफ़ी हैवी ड्यूटी होते हैं और उसी हिसाब से इनका प्राइस रेंज भी होती है। लेकिन ये पैसा वसूल औजार होते हैं, टूल्स होते हैं, क्योंकि ये मजबूत और टिकाऊ बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल टूल्स हैं ये हमारे फील्ड में। बात करें दोस्तों इसकी बैटरियों की, तो इसके साथ 2 बैटरी मिल जाती हैं हमें, जो कि 18 वोल्ट की बैटरीज़ हैं। ये आप देख सकते हैं, ये भी 18 वोल्ट की बैटरी है। 18 वोल्ट लिथियम आयन इसके साथ बैटरी आती हैं। 1.5Ah की बैटरी है ये, मकीता की ब्रांडिंग है इसमें, ये आप देख लीजिए। और जो भी गाइडलाइन है बैटरी की वो इस पे पीछे दी गई है। बैटरी का जो मॉडल नंबर है BL1815G, ये मॉडल नंबर है बैटरी का। जो भी गाइडलाइन है आप गाइडलाइन के हिसाब से इसको यूज़ करें। ब्रांड ओनर मकीता इस पे लिखा गया है बैटरी पे। और ये यहाँ से सिंपल सा, यहाँ से आपको इसको पुश करेंगे और ये निकल जाएगा। और अगर इसको लगाना है तो इसको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, इसको सीधा लगा देंगे दोस्तों। और ये है, यहाँ पर आप कोई लॉक वगैरह लगा सकते हैं। इसमें अंदर चूड़ियाँ दी गई हैं और यहाँ पे भी आप कोई लॉक फिटिंग इसमें टाइट कर सकते हैं। और यहाँ जो बेल्ट होती है हमारी, बेल्ट में हैंग करके ऊपर चढ़ने के लिए, कि कहीं जैसे हाइट पे काम करना है वहाँ पे आसानी से जाके काम कर सकते हैं दोस्तों। 2 बैटरियाँ हैं इसके साथ। और बात करें इसकी, तो इसके साथ एक सिंगल बैटरी आती है और 2 बैटरी का भी ऑप्शन इसमें है 12 वोल्ट में, तो आप ये भी ले सकते हैं। और ये भी बहुत यूज़फुल टूल्स है, हैवी ड्यूटी टूल्स है, बॉश की है। ये आप देख सकते हैं, रॉबर्ट बॉश पावर टूल्स। रॉबर्ट बॉश कंपनी का पूरा नाम है और ये जर्मनी कंपनी है और मेड इन मलेशिया मॉडल है ये। जो ये है, ये मलेशिया में मैन्युफैक्चर की गई है, जो इस समय मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसको भी सिंपल, इसके साथ भी एक चार्जर है। चार्जर मैं आपको दिखाता हूँ, ये है इसका चार्जर, ये देख लीजिए आप। इस पर लिखी है सारी चार्जर की गाइडलाइंस। सिंपल सा इसमें ये है फंडा इसका। बैटरी को निकाल के इसमें अंदर लगा देते हैं। मैं एक बार आपको निकाल कर दिखा देता हूँ। ये है, और ये इसको ऐसे लगाएंगे यहाँ पे और ये लगी फिट हो गई। और इसको अगर चार्जिंग पे लगाना है तो इसको प्लग इन कर देंगे और ये चार्जिंग होने लग जाएगी। इनबिल्ट होते हैं इसके बॉक्स में, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक ये मशीन होती है और 2 बैटरीज होती हैं 18 वोल्ट की, और एक होता है ये चार्जर, और सिर्फ एक स्क्रू ड्राइवर बिट आती है इसमें, और इसके साथ कोई भी टूल्स नहीं आता है फ्रेंड्स। तो इसका जो चार्जर है वो ये है, आप देख लें। इसमें बुरादा लगा है अभी, क्योंकि मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ 1 साल से, तो ये थोड़े गंदे भी हो गए हैं टूल्स। इस पर जो भी चार्जिंग का यूज़र मैनुअल है चार्जर का, वो यहाँ पर दिया गया है। देखिए, अगर आपकी बैटरी चार्ज हो रही है तो जो एक रेड लाइट है, ये लाइट है छोटी सी, ये ऑन रहेगी। और अगर जब तक ये ऑन है तब तक आप समझिए कि बैटरी आपकी चार्जिंग हो रही है। और जब चार्ज हो जाती है तो ये लाइट ऑफ हो जाती है 100% चार्ज होने पर। अगर बैटरी गलत लगी है तो ये वीप करेगी धीरे धीरे। बैटरी डिफेक्टेड है तो ये तेज़ तेज़ वीप करेगी। यूज़र मैनुअल है और ये इसकी थोड़ी गाइडलाइन दी गई है। PC18WAU ये चार्जर का मॉडल नंबर है, सारा कुछ इस पर दिया गया है। ये जो चार्जर है ये चाइना में मैन्युफैक्चर किया गया है, ये मेड इन चाइना इस पर लिखा है। इसकी चार्जिंग की जो तरीका है वो सिंपल सा है। ये बैटरी है, ये चार्जर है, इसको हम ऐसे उल्टा लगाएंगे, तो सिंपल सा इस पर रखेंगे और हल्का सा इसको प्रेस कर देंगे, ये बैटरी लग गई है। और जब हम इसको चार्जिंग पे लगाएंगे तो ये रेड लाइट ऑन हो जाएगी। तो ये था दोस्तों इसकी जानकारी मशीन की। अभी जो इसका परफॉर्मेंस है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये वुड में और वॉल में
और आपका स्क्रूइंग करने में बहुत परफेक्ट मशीन है ये, और बहुत ज़बरदस्त इसका परफॉर्मेंस है। और ये जो मशीन है ये वुड में ड्रिल करने के लिए और स्क्रूइंग करने के लिए है। ये वॉल में जो ड्रिल है वो नहीं कर सकती, क्योंकि ये हैमर ड्रिल नहीं है। चला कर दिखाता हूँ आपको कि ये कैसा परफॉर्म करती हैं। देखिए ये है मेरे पास एक लकड़ी का टुकड़ा, और हम करेंगे इसमें स्क्रूइंग। ये बिट मैंने अपने पास से डाले हुए हैं, क्योंकि दोनों ही काम है वर्किंग और फैब्रिकेशन का, तो बिट साथ में रखने पड़ते हैं। देखिए ये स्क्रू है मेरे पास ब्लैक कलर का, तो हम इसको लगाएंगे। ये स्क्रू दरअसल टूट जाते हैं जल्दी। इसको पूरा मैंने अभी इसको ड्रिल नहीं किया लकड़ी में, बिना ड्रिल के इसको लकड़ी में हम कसेंगे। आप देखते रहिएगा। मैंने इसको 1 पर रखा हुआ है, जहाँ की टॉर्क ज़्यादा है। आप देख सकते हैं टॉर्क ज़्यादा है और स्पीड कम है। देख लीजिए, स्टार्ट करते हैं। इसको ये है इसकी स्क्रूइंग इसकी बहुत ज़बरदस्त है दोस्तों। ये लकड़ी भी थोड़ी सॉफ्ट है, इसलिए स्क्रू ये टूट नहीं रहा है, नहीं तो स्क्रू टूट जाता है ये। इसमें ताकत इसमें बहुत ज़्यादा है मशीन में, और पावर की कमी नहीं है बिल्कुल भी। इसमें टॉर्क बहुत अच्छा है इसका, और मैं एक बार इससे भी करके दिखाता हूँ आपको। टॉर्क इसका भी बहुत अच्छा है मशीन का। टॉर्क कम है इस समय, स्पीड ज़्यादा है इसकी मशीन की। आप देख सकते हैं ये 1 पे मैंने सेट की हुई है। ये देखिए, ये इसकी स्पीड बहुत अच्छी है, और बहुत जानदार मशीन है ये भी। इसको भी आप कम ना समझिएगा, 12 वोल्ट की मशीन है। प्राइस मैं इनके अभी आपको बता दूंगा, क्योंकि दोनों मशीनें बहुत ज़बरदस्त हैं। और चलिए एक बार इसको हम ड्रिल करके भी देख लेते हैं। और कीलेस चक है दोस्तों, इसका कोई की का इस्तेमाल नहीं होता इसके चक में, कीलेस चक है। तो ये मैंने बिट निकाल दी है, इसको यहाँ रख देंगे। अभी हम ले लेंगे 6 mm की वुड ड्रिल बिट है, HSS बिट है ये, और हम इसकी स्पीड बढ़ा लेंगे और टॉर्क कम कर लेंगे। देखिए फ्रेंड, ये बिट की जो धार है वो बिल्कुल कम है इसमें। मुझे बहुत ज़्यादा इसको प्रेस करना पड़ रहा है मशीन को। और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है दोस्तों इसका। मैं इसको भी दिखाता हूँ आपको। ये जो बैटरी है, ये जो मशीन है बॉस वाली, ये काफ़ी समय से चार्ज नहीं की गई है। इससे मैंने काम भी नहीं किया है बहुत टाइम से, क्योंकि इसी मशीन से काम ज़्यादा करता हूँ मैं, जो 18 वोल्ट वाली है। लेकिन फिर भी इसमें इतनी जान है कि ये आसानी से शेयर कर सकती है। बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है दोस्तों दोनों मशीन्स का। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इससे जो वॉल होती, ईंट होती। चलिए मैं आपको इससे वॉल में ड्रिल करके दिखाता हूँ। ये मैंने ड्रिल कर दिया था और कैमरा मैंने ऑन नहीं किया था। अब दूसरी जगह मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो ये थी इनकी जानकारी, जो जैसे कि हमने आज रिव्यू किया दोनों मशीनों का। और ये बहुत ज़बरदस्त हैवी ड्यूटी टूल्स हैं। दोनों ही कंपनियां, एक जापानीज़ है, एक जर्मनी है, और दोनों ही हैवी ड्यूटी टूल्स मैन्युफैक्चर करती हैं। और बहुत अच्छे टूल्स हैं इनके, क्योंकि मैं तो ये मशीन मैं 1 साल से यूज़ कर रहा हूँ, और ये 2 साल मुझे इस्तेमाल करते हुए हो गए हैं। क्योंकि आप मशीन की हालत देख के ही समझ रहे हैं कि ये कितना समय इसको हो गया होगा। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां जाकर अमेज़ॉन से परचेज़ कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छे प्राइस में, इसका जो प्राइस है वो 16,000 रुपये है। ये मैंने 15,000 की परचेज़ की थी 1 साल पहले, लेकिन अभी थोड़ा सा प्राइस इसका बढ़ गया है, क्योंकि नया मॉडल नंबर भी है वो, और ये मॉडल अभी आना बंद हो गया है।
और ये मशीन मैंने 4,500 की परचेज़ की थी आप 2 साल पहले, और आप भी इसको भी परचेज़ जाके कर सकते हैं दोस्तों। थोड़ा बहुत इसका भी प्राइस इंक्रीज़ हुआ होगा, अगर होगा तो, नहीं तो ये इतने ही प्राइस में आपको मिल जाएगी। ये थी कुछ बेसिक सी जानकारी इन मशीन्स के बारे में, और मैं कहूँगा कि अगर आप इनको परचेज़ कर लेते हैं तो आपको बिल्कुल भी नुकसान नहीं रहेगा, क्योंकि ये बहुत अच्छे टूल्स हैं और ये सभी के काम आने वाले टूल्स हैं जो भी टेक्नीशियन भाई हैं। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी करें, और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि मैं यहाँ पर इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देता रहता हूँ। वुड वर्किंग और फैब्रिकेशन, पॉलिश एंड पेंट्स और टूल्स का भी रिव्यू मैं करता रहता हूँ हमेशा अपने चैनल पर। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें, ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकें। तो चलिए दोस्तों, आज की जानकारी समाप्त होती है और मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में आपको किसी और नए टूल्स के साथ, किसी नए काम के साथ। और ये बहुत यूज़फुल टूल्स है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर से ज़रूर परचेज़ करके रखें, क्योंकि जो समय आने वाला है वो कोडलेस टूल का ही रहेगा। क्योंकि और भी बहुत सारी कंपनी के टूल्स आते हैं, बॉश है, हिटाची है, जो कि अब हिकोकी हो गया है, डेवॉल्ट है, तो सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके किसी भी मशीन परचेज़ कर सकते हैं। बॉश के टूल्स भी बहुत अच्छे रहते हैं। और मैं एक चीज़ और बता दूं आपको, बॉश के जो टूल्स होते हैं उनके प्राइस थोड़े से कम होते हैं कंपेयर टू मकीता या डेवॉल्ट, तो आप जाके परचेज़ कर सकते हैं दोस्तों। और ये थी आज की जानकारी, आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और किस टूल्स का आपको रिव्यू चाहिए आप वो भी बता सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं मकीता के शोरूम में जाके, मकीता के सेल्स काउंटर पर जाके उसका पूरा शोरूम का रिव्यू करूं, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जितना इस वीडियो पर व्यूज़ आएंगे तो मुझे भी थोड़ा सा पंप मिल जाएगा कि हाँ मुझे जाकर करना चाहिए, क्योंकि जहां पर मैं रहता हूं शोरूम वहां से लगभग 70 किलोमीटर दूर है, दूसरे शहर में है, तो मुझे वहां पर जाकर इसका रिव्यू करना पड़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, आज के लिए इतना ही।